लेक्सिस गाड़ी है, इसमें इंजन मिसफायर का कोड आ रहा है। तो यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद आपने लाइव डाटा ओपन कर लेना है। यहाँ से आपने लाइव डाटा में जाने के बाद आपने यहाँ से तलाश करना है मिसफायर कहाँ पे है। मिसफायर को आपने सेलेक्ट कर लेना है। कस्टमर आगे आपको कहता है कि मेरी गाड़ी में मिसिंग है, तो आपने कोयल खोले बगैर आपने किस तरह श्योर करना है कि आपकी कौन सा सिलेंडर काम नहीं कर रहा। तो ये 8 सिलेंडर गाड़ी है, इसको टॉप पे ले आते हैं। तो जैसे ही आप रेस देंगे आइडियल पे, ये देखें ये 6 नंबर सिलेंडर मिसफायर कर रहा है, काउंट कर रहा है। ये मतलब कि ये प्रॉपर तरीके से इसका 6 नंबर सिलेंडर काम नहीं कर रहा। तो इस तरीके से हमें श्योर हो गया कि 6 नंबर सिलेंडर काम नहीं कर रहा। अब बाहर चलते हैं, जाके पॉइंट टू पॉइंट देखेंगे कॉइल में मसला है, इंजेक्टर में मसला है, प्लग में मसला है, या हमारे लास्ट पे देखना है जी हमारे इंजन में भी मसला हो सकता है। तो इस तरह आपने पहले चेक कर लेना है आपका कौन सा सिलेंडर काम नहीं कर रहा।